हेलो गाइस, जेएस मोटरसाइकिल में आपका स्वागत है। आप देख रहे हो जो ये हो रहा है, बन पे काम हो रहा है, जिस सेल पे काम हो रहा है, इसकी सेल बंद हो गया था। काफ़ी दिन से गाड़ी खड़ी हुई थी। पल्सर 220 गाड़ी है। तो गाइस, हमारे पास कुछ भी काम कराना हो तो करवा सकते हो। मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे दूँगा, कॉल करके संपर्क करना।